सकते हैं ڈڈیال शहर विच बारिश देखो चिकड़ चिकड़ हुई है इत्थे। अस्सलाम वालेकुम माड़े भैनों तो माड़े भरा, उम्मीद है सारे ठीक ठाक हो सो, खुशबाश हो सो, जिथा भी हो सो अपनी ज़िंदगी ऐसा तरीके लगाने हो सो। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और ननी आल पर। सब तो पहले सारे भैनों भरावां बहुत बहुत शुक्रिया सो, कीमती टाइम कड़ी माड़ी वीडियो तक नहीं हो। मैं अपना व्लॉग शुरू करी गंदा अल्लाह ने नाम पर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम पर। अज साड़ी विलेज बारिश लगी हुई है जी, ते रात नहीं बारिश लगी हुई है, बारिश नहीं जरूरत सी ते तकी सकने हो। हुण अस बाहर आए हैं, बारिश लगी हुई है, कड़ी तेज़ हो जानी है, कड़ी मुट्ठी हो जानी है, बस इस तरह जेड़ा सिलसिला जारी है। मैं भैन भरा की व्यू कराने अजे तक तुसा साड़ा चैनल सबसक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी साड़ा चैनल सबसक्राइब करी छो ताकि अच्छे व्लॉग तुम मिस ना करी सको। तो हुण तुसा की व्यू कराने बारिश ना भी ते लाल कणकां भी दसने ते लाल विलेज ना भी दसने ते लेट्स गो। A few moments later. इस अपने ڈڈیال शहर विच बारिश लगी हुई है और तेज़ और तूफानी बारिश लगी हुई है। बारिश भी गर्जनी भी है। ट्रैफिक की जाम होएगी है। बहुत तेज़ बारिश लगी हुई थी ڈڈیال शहर विच। असा इत्थे ڈڈیال आए सो सकने इतनी तेज बारिश लगी हुई ना, हवा भी चुनी भी है। चेक करो जी, आज सकी ڈڈیال शहर में बारिशा भी दसने हैं। ये चेक करो इतनी तेज बारिश लगी हुई। ڈڈیال शहर बारिश लगी हुई है, तेज़ और तूफानी बारिश। मौसम चेक करो, पानी पानी हो गया यार। साइड चेक कर सकते हो, इतनी तेज़ और तूफानी बारिश। चेक करो जी, शबीर जा ही रहा है। देखो अल्लाह का शुक्र, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। चेक करो ए ना होना बारिश आई चेक करो। ऐसे चेक कर सकते हो, कौन सा चेक कराने हैं। इतनी तेज़ बारिश हुई है जी ڈڈیال शहर में। चेक चेक कर इसमें पानी पानी ठंडा पानी, इतनी तेज़ बारिश हुई है, पानी पानी।
तो तबाही हो गई है जी। ओए होए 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 ओए होए, तबाही हो गई है तबाही। बारिश तेज हो गई है जी। बारिश वक्फे वक्फे के बाद तेज़ होनी है। Oh, छड़ियाँ वॉक। इस सकून जी बारिश लगी हुई है, वक्फे वक्फे तेज़ होती है। क्या हाल है, ठीक हो? वक्फे वक्फे ला तेज़ होनी बारिश तकी सब में मोटरसाइकिल पर लगे छोटे अचानक तेज़ हो जानी है बारिश। ठंडी ठंडी ठान आज का मौसम जड़ा है पकौड़े वाला है, ठंडा ठंडा गर्म गर्म पकौड़े वैन।
ठीक हो? मोड़ा मलकान जी हाँ जी ठीक हो? बारिश लगी है तो छतरी न लाई कोई राजा वाला छतरी कोई लाई यहाँ लगे भी इतना शिता चटनी जहर हम पर डबल स्टोरी उसमें ना लिया तो किसी में बारिश ना व्यू भी सो गया ही गया और क्या चिप हो गई बहुत सारा थोड़ा गया जाना बहुत मुश्किल हो गया चेक कर सकते मलक आबद रही कोठी है आबद रही कोठी मलक गालिब से बारिश भी तेज रही है बारिश तेज होगी जी की सकते चिक्कड़ चिक्कड़ होई है इतना बारिश होनी है तो पाकिस्तान चिक्कड़ चिक्कड़ होई है की रोडा पर मिलने इतने दुआ करो निकली जाए चिक्कड़ बड़ा है आज ना ब्लॉग इतने एंड करने की उम्मीद करने आज ना ब्लॉग पढ़ना पड़ा पसंद इसी इंशाल्लाह कि नया ब्लॉग की नई जगह नहीं हाजिर हो सा अपने प्रो की दो इजाजत ओके खुदाफिज दुआ याद रखिए।